जख्म पे लागा तो ये सरूर हुआ। आधी मोहब्बत आधा फसाना, ढूंढ ले ऐ दिल अपना ठिकाना। सीखा है तुमने बड़ा दिल को जलाना, छोड़ दिया है तुमने हमको मनाना। यार तूने जो किया दुरुस्त किया, अपनी अच्छाई को गिल्ट में नहीं बदल। कौन सी अच्छाई की बात कर रहे हो तुम? वो अच्छाई नहीं, मेरी खुदगर्जी थी। अपनी जॉब, अपनी प्रमोशन, अपना फ्यूचर, अपने गर्ज को मैंने अपनी मोहब्बत पर हावी होने दिया। मुझसे ज्यादा घटिया इंसान कोई नहीं हो सकता। और ये क्या कह के मैंने किया सब कुछ, कि मैंने वादा किया था समराबाजी से, मैंने वादा किया था, झूठ था वो। मैंने अपनी मोहब्बत को गर्ज पर कुर्बान कर दिया। घटिया इंसान को समझ आई तुम्हें? इसमें कोई अच्छाई नहीं। बस कर दे यार, क्यों अपने आप को ब्लेम दे रहा है? और देख तू चीजों को इस तरह क्यों नहीं लेता कि रिश्ते आसमानों पर बनते हैं। इफ्रा तेरी किस्मत में नहीं थी, वो राशिद भाई की किस्मत में थी। ये बकवास किस्म की फिल्मी बातें मत करो मुझसे। मैं तुम्हें बताता हूं, जिस लड़की से मैं मोहब्बत करता था ना, जिसे मैं दिलो जान से चाहता था, उसका हाथ मैंने खुद जाके अपने भाई के हाथ में दिया। ये समझ नहीं आ रही कि उसे मैं अपनी अपनी भाभी के रूप में कैसे देखूंगा। राशिद भाई की बीवी, खुदा के लिए बस कर जाए यार। देख एक हफ्ते बाद तेरी जर्मनी की फ्लाइट है, और 2 साल बाद तुम दोनों नॉर्मल हो जाओगे, सब कुछ भूल जाओगे। और यार मेरे भाई मेरी बात सुन, लड़कियां रिश्तों के साथ एडजस्ट कर जाती हैं। कोई एडजस्ट नहीं होगी वो। ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है, मेरी गलती है। इसे ठीक भी मैं करूंगा, ये शादी नहीं हो सकती। देख तू मेरी बात सुन, मैं ये शादी होने नहीं दूंगा। जवाद मेरी बात सुन यार, मुझे लगता है कि तुम्हें राशिद भाई से शादी कर लेनी चाहिए। मैंने तुम्हें देखा है, मेरी हर सोच, हर ख्याल, हर ख्वाब में तुम्ही मेरा रास्ता रोक रही। आपने कैसे सोच लिया कि मैं आपसे शादी करूंगी? मैंने कैसे सोचा? मैंने नहीं सोचा, मेरे दिल ने सोचा, तुम्हारी नजरें भी यही कहती हैं। दिल दिमाग सब धोखा भी देता है। मैं धोखा नहीं खाता, उससे बड़ी बात है कि मैं धोखा देता नहीं। शादी तो मैं तुमसे करूंगा। तुमसे मोहब्बत करना, मैं तुम्हें तुम्हारी रजामंदी से, तुम्हारी मर्जी से अपनाऊंगा, जोर जबरदस्ती से करता हूँ। आधी मोहब्बत आधा फसाना, ढूंढ ले ऐ दिल।
अपना ठिकाना सीखा है।